बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। आज की जो मेरी स्पेशली वीडियो है, उन भाइयों को, उन बहनों को बचाना है, उन अपने घर वालों को बचाएं कि जो स्पेशली सुबह उठ के बेड टी लेते हैं, कॉफ़ी लेते हैं, स्पेशली जो आजकल सर्दियों में कॉफ़ी को बहुत ज़्यादा लाइक कर रहे हैं। वो टोटली नुकसानदेह है आपकी ब्लड वेसल्स के लिए, ब्लड के लिए बहुत नुकसानदेह है। वो चीज़ें इस्तेमाल करें जो अल्लाह पाक ने हमें दी हुई हैं। वो ये जी 4 चीज़ें हैं हमारे पास। इसमें हमने स्पेशली ये दालचीनी पाउडर लिया है, हाफ़ स्पून है, क्योंकि ये तकरीबन कोई 5 से 6 बंदों के लिए बनाएंगे। और ये 2 लहसुन की बड़ी तुरी हैं, बड़े साइज़ की ली हैं। और ये अदरक का पीस है, तकरीबन 2 इंच इसका साइज़ है। और टेस्ट के लिए मैं हमेशा से यानी कि ये पुदीना इस्तेमाल करता हूँ। पुदीना मैंने ले गए मार्केट से, इसको हमने ट्राई कर लिया हुआ है और इसको महफूज कर लिया हुआ है। आप भी बिल्कुल इस तरह इसको सेव कर लें, क्योंकि ये बहुत ज़बरदस्त टेस्ट पैदा करता है किसी भी रेसिपी में। तो ये 4 चीज़ें हैं ब्लड की डिटॉक्सिकेशन के लिए। सुबह की बेड टी एज इसको यूज़ करें, एज इसको कॉफ़ी यूज़ करें, क्योंकि ये सारी नेचुरल बेस्ड चीज़ें हैं और अल्लाह पाक ने इनमें हमारी बॉडी के लिए मुकम्मल शिफा रखी है। ये जी हमारी बेड टी तैयार हो रही है। बेड टी है, एज ए कॉफ़ी इसको यूज़ करें। कुदरती चीज़ें बस लें। हेल्थ है तो ज़िंदगी की सारी खुशियों का मज़ा है। अच्छी सेहत नहीं है तो सब बेकार है।